बोलिए बोलिए सर क्या है सब भाजी महंगा है सर अभी वटाना दो सौ किलो फरसी दो सौ किलो है भिंडी अस्सी रुपये सौ रुपये किलो है वांगी साठ रुपये किलो है हर भाजी का भाव डबल टिबल है आ, आपुर आपुर। तो उस हिसाब से दिक्कत आ रही है धंधे में हमको सबसे ज़्यादा तकलीफ़ होती है ग्राहक से ज़्यादा क्योंकि जहाँ पचास का माल आता है उधर अस्सी नब्बे का माल जाता है फिर उसके बाद में धंधा भी ग्राहक भी सोच सोच के लेता है कि लेके नहीं ये भाव से अभी कैसा आधा किलो लेने वाला आदमी पाओ किलो लेगा यानी कॉम्प्रोमाइज़ में अभी चालू है धंधा यानी बहुत स्लो हो गया है महंगाई की वजह से हर एक सब्ज़ी का रेट बढ़ा हुआ है कोई भी सब्ज़ी सस्ती नहीं टमाटर सौ रुपये किलो हो गया है कांदा साठ रुपए किलो है आलू चालीस रुपये किलो है वटाना दो सौ किलो है फरसी दो सौ किलो है हर एक चीज़ का भाव ऊपर है अभी फिलहाल अब कब तक चलेगा ये मालूम नहीं है गरीब आदमी का जीना हर आदमी यानी ये परेशान है धंधे वाले भी परेशान है लेने वाले भी परेशान है कि इतना महंगा है तो क्या हिसाब से ले हर दस आदमी बात करेगा भाव करता है तो उसमें एक आदमी लेता है बाकी नौ आदमी खाली पूछ के चले जाते हैं ऐसे चालू है पानी के है पानी की बहुत कंडीशन ख़राब चालू है फिलहाल पड़ा है कि बारिश नहीं हुआ है टाइम से बारिश नहीं हुआ है उसकी वजह से सब महँगा हो गया है टमाटर महँगा है धनिया मँगा है मिर्ची मंगाई है यानी हर एक भाजी महँगा है जो दस रुपये मारा है वो आज पचास रुपया है और जो बीस रुपया पाव किलो मिर्ची आज वो चालीस पचास रुपया पाओ है बारिश हुआ नहीं उसके कारण से ऐसा कुछ ये नहीं है ये दर साल महंगा होता है अभी ये सस्ता बोलेगा टाइम से जब बारिश रुकेगा ठंडी पड़ेगा तभी रेल सस्ता होएगा इसके अलावा पहले होएगा नहीं कितना भी हो दिक्कत क्या, क्या रही है दिक्कत ये होती है टाइम से बारिश होएगा तो खेती होएगा तो माल आएगा तो हम सस्ता होएगा और जब माल नहीं है तो सस्ता कहाँ से होएगा दस दस गड्डी माल है सौजन खरीदी करने वाले तो तो बढ़ने वाला है ऐसा तो नहीं है हाँ टाइम से बारिश हो गया माल तैयार हो गया तो भाजी गिरेगा सस्ता हो जाएगा सब सस्ता हो जाएगा आज के तारीख में टमाटर भी महंगा है टमाटर है नहीं मार्केट में बारिश होता है पहले मार्केट खराब हो जाता है क्यों उसका झाड़ नहीं टिकता है पहले गर्मी ठंड से ख़राब होते इसलिए टमाटर भी महंगा होगा प्रतिक्रिया त्यांची तर परवडत नाही सगळ्या गोष्टी आणि हे पावसाळ्यातून मी वाढतात का, का वाटत ते आता माहिती नाही की टेम्पो ते थांबून ठेवतात ते काय करतात ते माहिती नाही की नंतर मग असे पावसाळ्यातून चालू झालं नाही की मग ते सगळे भाग असतात ते सडलेले असतात मग त्याचे भाव वाढतात असं काय करतात ते माहिती नाही काय त्रास सहन करावा लागतो आता आम्हाला इन्कम कमी आहे आम्हाला वेतन कमी आहे आणि भाज्या एवढ्या महाग आहे तरी पण आपल्याला काय होतात रोज डेली युजला लागतात त्यावर घ्यावंच लागतं सांग करावंच लागतं आम्हाला काय करा नाव लग्न कुराला सावांना घेऊन आता टमॅटोचे भाव शंभर रुपये किलो परवडतंय का आमच्यासाठी हां कांद्याचे भाव वाढतात लसूणचे भाव वाढतात कमीच व्हायला बघत तुम्ही मग आता काय करणार लागतं मग आम्हाला नागरिक काय करू मागा असं तरी घ्यावंच लागतं